supposed to be here. I mean, they know him very well, but they yes, they get full. Come on, Dada, we love you! Can I get some more level? Yahan pe mil sakta hai, ye monitor pe voice. Everybody who helped nurture this dream, Mr. Kishan Kumar, Mr. Bhushan Kumar, and
the two of you who brought the characters to alive. So thank you so much. This is my first. It will always be special. Vivek, so maybe Dimple and Vijay Dev, can we call them also? Yeah, they're the choreographers. Come, please come. They're the choreographers. Let me introduce extremely talented choreographers. This is their first film. And I met Vijay just by chance for 5 minutes. And I said, you have to choreograph for me. And he came and he has done a great job. Both of them. आपकी तो फर्स्ट फिल्म है, मैं तो अभी भी सीख रहा हूँ कैसे फिल्म बनाई जाती है। You are all learners. Every film is a debut film. Right, right. Dada, you wanted to say something about the song, please? Yeah, definitely. First of all, grateful to the big bro of our industry, music industry, Vishanti and Priya, of course, and the captain of the ship. बहुत मजा आया आपके साथ काम करने में और इतने समझ है लिरिक्स का मेलेडी का वंडरफुल अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर हिम गो वेरी जी थैंक यू सो मच थैंक यू एवरीबॉडी पुलकित यमी एक्सीलेंट परफॉर्मेंस एंड आवर न्यू कोरियोग्राफर्स एक बार जोरदार ताली है नो जी एंड एक चीज मैं बोलने चाहता हूँ कि आई एम फॉर्चुनेट वी हैव टुडे अ सिंगर लाइक अरमान अरमान एंड अमल दे आर वेरी क्लोज टू माई हार्ट And definitely, Dabu Bhai, our genius music composer, Araj, my first gana hai Arman ke saath. Itna sur mein gaate hai, aapne dekha live performance kiya aur koi auto tune nahi hai. Hai na? Without any pitch corrections. God bless you, Arman. Thank you so much, Arman. Thank you, everyone. Thank you so much. Thank you so much, Arman. Thank you, sir. Ma'am, aap log ne kamal ki choreography ki hai. Thank you, Jeet Dada. God bless. Thank you so much. Thank you so much. Happy birthday thank once again. Thank you so much. Thank you. Thank you. And now, ladies and gentlemen, it's over to the media. Aap log ke man mein jo bhi shak shawal hai, wo sab. You can shoot now. Thank you so much, Dada. Ji. Hi. Hi, Pulkit. Hi, Yami. This is Alok. Hello. मेरा सवाल है कि किस चीज का आप दोनों को जुनून है असल जिंदगी में इन जनरल आपको उस जुनून के लिए आप कुछ भी कर जाते हैं मूवीज सर फिल्मों के अलावा भी असल अरे कमाल है मतलब ये तो सबसे इजी आंसर सबसे इजी ऑफ कोर्स मूवी द आई एम वेरी फॉर ऑफ म्यूजिक एज़ वेल आई होप आई गेट टू लर्न म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट एज़ वेल मेरे घर में पियानो भी पड़ा हुआ है और उसमें मुझे हैप्पी बर्थडे भी बजाना था तो सिखा देना यार प्लीज So yeah, I since my childhood I used to do singing and dancing. So I think yeah, anything to do with not studies and really fun. Yummy up, which I think. I think जरूरियत, I think as source है प्यार के लिए, पर वो प्यार जरूरी नहीं है सिर्फ एक romance के perspective. So that is for family for me, that is for my work. और मेरे लिए ये ही दोनों I think चीजें बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी हैं. First family first. तो हाँ जुनून है अपने प्यार के लिए अपने जिनको मैं प्यार करती हूँ जिसमें फैमिली एंड माय वर्क व्हिच आई विवेक मेरी आपसे उन दिनों बात हुई थी जब आप शूटिंग कर रहे थे क्योंकि आई थिंक बाढ़ वगैरह का भी मामला था वो दिन जब आज याद आता है तो क्या फीलिंग्स आती है शूट वाइज अगर आप बताएं एक तो यार फिल्म बनाते हैं तो एक समझ में नहीं आता है आज समझ में आ रहा है कि आई वाज वर्किंग विद सो मेनी टैलेंटेड पीपल यू नो तब तो हम लोग फिल्म बनाते रहते सडनली आई हैव सीन ऑल ऑफ देम आर सिटिंग हियर I'm very lucky to work with talented people. I'm super talented people. नहीं उस वक्त हम जब कर रहे थे बड़ी बाढ़ आई थी कश्मीर में आप जानते हो कश्मीर में शूट करना आसान बात भी नहीं है it's very difficult. Actually, एक रात का आपको किस्सा बताता हूँ हम लोग शूटिंग करके आ रहे थे पुलकित तब नहीं आए थे यामी का कोई सीन था और बहुत सोनमर वोनमर में था दो तीन घंटे का ड्राइव था जब मैं लौट के हम आ रहे थे उसमें काफी सारी कश्मीरी लड़कियां काम कर रही थी 25-30 तो जब हम लौट के आ रहे थे तो सडनली रात को हमारी सारी गाड़ियां रोक गई गाँव में एंड टॉर्च लेके सब डंडे लेके खड़े हुए थे बाद में पता चला कि कश्मीरी जो लोग हैं उन लोगों को बॉलीवुड फिल्मों में काम करने की इजाज़त नहीं है तो अगर लड़की मिल जाती तो हम सबको पकड़ के बहुत मारा पीटी हुई होती तब बॉम्ब भी मिस्टर मोदी वॉज विजिटिंग कश्मीर तो काफ़ी बॉम्ब पड़ रहे थे और ये भी एक सवाल उठा था दो तीन बार कि हम आगे जाएँ कि नहीं जाएँ प्रोडक्शन वाले एज यूजल कहते हैं कि सर रिस्क मत लो लेकिन मैं थोड़ा जाबाज टाइप पर रहता हूँ मैं भी घुस जाता हूँ तो हमने वो रिस्क ली एंड थैंक्स यामी और इतनी ठंड में हिंदुस्तानी हीरोइनों को तो उनके लिए खास तौर पे तालियां बजानी चाहिए ईश्वर जाने कैसे इतनी बर्फ में कम कपड़े पहन के शूटिंग कर लेती है इतनी ठंड थी मतलब यानी आंखों से खून बहता था बट शी डिड इट आई डोंट नो इतनी बार आपका एहसान मन रहा होगा बिग थैंक्स टू यू आई थिंक